गुंजन जी आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, आपको दिल से याद कर रहे हैं, आपसे वो बात करना चाहते हैं, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो गुंजन जी, प्लीज़ स्पीक अप द कॉल। गुंजन जी आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। सो प्लीज़ स्पीक अप द कॉल गुंजन जी, प्लीज़ स्पीक अप द कॉल। गुंजन जी आपके फैमिली वाले आपके कॉल किए हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए।